अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको चोलिस्तान के इलाके की 9 प्योर चोलिस्तानी, साहिवाल और इसके अलावा इम्पोर्टेड लोकल क्रॉस की गायें चेक करवाई जा रही हैं जो खांगड़ बाकड़ी हैं, यानी कि इनके साथ बच्चे मौजूद नहीं हैं। बहुत ही मुनासिब कीमत पर ये आपको मिलने वाली हैं और ये तमाम गायें इस वक्त चोलिस्तान के इलाके में सद्दाम साहब के सेल पॉइंट पर मौजूद हैं। सद्दाम साहब की दोस्तों लोकेशन ज़िला बहावलनगर हारूनाबाद शहर के पास की है, जहां पर आप किसी भी टाइम विज़िट करके इन गायों को सेल पॉइंट पे बार बार तसल्ली के साथ चेक करके पास करने के बाद इस वीडियो में शामिल तमाम गायों को आप अपने साथ भी लेकर जा सकते हैं। अगर आपके पास दोस्तों टाइम की कमी हो तो उस हवाले से ये कराची से लेकर कश्मीर तक मुल्क के तमाम इलाकों तक ये कार्गो की फैसिलिटी भी देते हैं। लिहाजा घर बैठे भी आप इनके साथ मुकम्मल एतमाद के साथ रब्ता करके इस वीडियो में शामिल कोई भी गाय पाकिस्तान में आप कहीं पे भी मंगवा सकते हैं। इन गायों की दोस्तों क्वालिटी और नस्ल के बारे में अगर बात की जाए तो ये तमाम गायें प्योर चोलिस्तानी, साहिवाल और लोकल इंपोर्टेड क्रॉस क्वालिटी में मौजूद हैं। इन तमाम गायों को दोस्तों ताल्लुक चोलिस्तान के इलाके से है। ये इंतहाई सख्त जान हैं। गर्मी सर्दी ये इस इलाके में रहकर कई मरतबा बर्दाश्त कर चुकी हैं और अब इनको पाकिस्तान में आप कहीं पे भी आसानी के साथ रख के इनसे बहुत ही अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। इनके दूध के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों इनका जो दूध है वो 4 लीटर से लेकर 6 से 7 लीटर तक 2 टाइम का हाजिर मौके पर मौजूद है। इन तमाम के दूध की एवरेज दोस्तों अलग अलग है। आप अगर मज़ीद इसके बारे में कंफर्म करना चाहते हो तो आपकी स्क्रीन पर सद्दाम भाई के 2 नंबर जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। आप इन नंबरों के ज़रिए इनके साथ रब्ता करके इनसे आप अपनी पसंद की गाय की तफसील मज़ीद डिटेल के साथ व्हाट्सएप के ज़रिए भी ले सकते हैं। इनकी कीमत के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों इनकी जो कीमत है वो अलग अलग डिमांड की जा रही है। तो एक मैं आपको ओवरऑल आइडिया सा बता दूं कि 1,90,000 रुपये से लेकर 2,30,000 रुपये तक इन गायों की जो है वो डिमांड अलग अलग की जा रही है। तो इस हवाले से भी आप इनके साथ रब्ता कर सकते हैं जी। अपनी पसंद की गाय का स्क्रीनशॉट लेकर उसकी कीमत और बाकी तफसील जो है वो आप इनसे अभी व्हाट्सएप के ज़रिए कंफर्म कर सकते हैं। अगर आप इनको घर बैठे दोस्तों पेमेंट ट्रांसफ़र करेंगे तो उन गायों को आपके बताई गई लोकेशन तक पहुंचाने के हवाले से हमारे चैनल की तरफ से मुकम्मल गारंटियां होंगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इनसे घर बैठे मंगवाएं या फिर पॉइंट का विज़िट करके गायों को परचेज़ करें, आपको नुक्स ऐप के हवाले से पॉइंट की तरफ से मुकम्मल गारंटियाँ दी जाएंगी। एक तो आप यहाँ पे रहकर ख़ुद भी चेकिंग काट सकते हैं, लेकिन आप इनसे परचेज़ करके घर में ले जाकर भी अगले 5 से 7 दिन इनकी मुकम्मल इत्मीनान के साथ चेकिंग कर सकते हैं। इन गायों में कोई भी नुक्स ज़ाहिर हो जाता है जिनकी आपको गारंटियाँ दी जाएंगी तो वो गाय ये वापस करने के मुकम्मल तौर पर पाबंद होंगे। तो इनसे फ़ौरन से रब्ता कर लीजिएगा। सस्ती गायें दोस्त इनके पास अभी बहुत ही बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इनको आप सेमिनेट करवाने के बाद अपने इलाके में भी कई गुना मुनाफा लेकर भी आप इनको आसानी के साथ अपने इलाके में भी सेल आउट कर सकते हैं। तो वीडियो को दोस्तों आपने एंड तक जरूर देखना है। हमारा साथ यहीं तक था। अगली वीडियो तक हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।